अस्सलाम वालेकुम जी दोस्तों, तो कैसे हैं आप लोग जी। तो आज की मेरी वीडियो है क्रेन ऑपरेटर टेस्ट एंड आरामको क्वेश्चन पे। तो इसके पहले 2 पार्ट मैं अपलोड कर चुका हूं, तो आज इसका तीसरा पार्ट है। तो इस पार्ट में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपकी क्रेन ओवरलोडिंग हो रही है तो इस कंडीशन में आपको क्या करना चाहिए। यानी कि आपका आरसीएल कंप्यूटर वार्निंग साउंड दे रहा है, तो इस कंडीशन में आपको क्या करना चाहिए। तो अभी शुरू करते हैं क्वेश्चन। What the crane operator must do when the RCL warning sound। जब RCL वार्निंग साउंड दे तो ऑपरेटर को क्या करना चाहिए। A. Stop all lifting operation। B. Inform the supervisor। C. Down the boom slowly। D. Down the load। तो इसका करेक्ट आंसर है D. Down the load। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। During on lifting, what is the correct way the operator will do when the RCL warning sound। लिफ्टिंग के दौरान जब RCL वार्निंग साउंड दे तो उस टाइम ऑपरेटर को क्या करना चाहिए। A. Down the boom slowly। B. Retract the stabilizer। C. Decrease the boom। D. Increase the boom। तो इसका करेक्ट आंसर है C. Decrease the boom, यानी कि बूम को कम करना। तो अभी नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। व्हाट शुड द ऑपरेटर डू इफ़ द आरसीएल गोज इनटू ओवरलोड। अगर आपका आरसीएल ओवरलोड पे जा रहा है, ऑप्शन दे रहा है, तो उसमें ऑपरेटर को क्या करना चाहिए। ए. डिक्रीज द बूम एंगल। बी. इंक्रीज द बूम एंगल। सी. इंक्रीज द बूम लेंथ। डी. स्विच ऑफ द आरसीएल। तो इसका करेक्ट आंसर है बी. इंक्रीज द बूम एंगल।